देखिए ना, आप लोगों के साथ अपनी जर्नी शेयर करते-करते आप लोगों की नज़र लग गई, मतलब तबीयत ख़राब हो गई। मज़ाक कर रही हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। डे 49 ऑफ आवर वेट लॉस जर्नी आज मेरी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी, गला भी ख़राब था, तो मैंने उसके लिए अपने लिए सुबह-सुबह बना लिया हल्दी दूध। पहले तो मैं वेट करती रही कि बासित उठेंगे, वो बना देंगे, मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी। फिर मैंने सोचा नहीं, कुछ तो करना पड़ेगा, खुद ही कुछ करना पड़ेगा क्योंकि दर्द बहुत ज़्यादा हो रहा था। तो उठ के हल्दी दूध बनाया और हल्दी दूध जब मैंने बना ही रही थी तो मैंने सोचा थोड़ी-सी और हिम्मत करते हैं, इसको रिकॉर्ड भी कर लेते हैं। इसमें मैंने सिंपली 1 टीस्पून देसी घी शामिल किया था, उसमें 1 टीस्पून हल्दी का था, हल्दी के साथ थोड़ी-सी दालचीनी शामिल की थी, एक छोटी वाली इलायची शामिल की थी और साथ में मैंने इसमें थोड़ी-सी अजवाइन शामिल की थी। इसको थोड़ा-सा रोस्ट किया, रोस्ट करने के बाद पानी डाल दिया था, पानी डालने के बाद सॉरी पानी नहीं, दूध डाला था और दूध डालने के बाद इसको मैंने अच्छे तरीके से कुक कर लिया। थोड़ी-सी मैंने इसमें काली मिर्च शामिल की थी क्योंकि जैसे ही आप हल्दी के अंदर फ़ैट और काली मिर्च को शामिल करते हैं, तो उससे इसकी जो पावर है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है और इसके साथ-साथ इसके अंदर मतलब हल्दी की आपको प्रॉपर एब्ज़ॉर्प्शन मिल जाती है जब उसको आप फ़ैट और काली मिर्च के साथ पेयर करते हैं। तो ये मैंने अपने लिए बनाया था और ये मेरे लिए इतना इफ़ेक्टिव था, इसको पीने के बाद मुझे ऐसे लग रहा था कि मुझे मेरे गले को सुकून आ गया है। मतलब इतनी ज़्यादा तबीयत ख़राब थी, जिस्म में भी बहुत ज़्यादा दर्द था। कुछ मेडिकल इश्यूज़ थे जिसके लिए मैं डॉक्टर पे गई हुई थी और वो सारी चीज़ें दिखाने के बाद शायद उसकी वजह से ये वायरल इन्फेक्शन हो गया या फिर सीज़नल था, क्या पता। मगर ये है कि मैंने अंडे और हल्दी दूध के साथ नाश्ता किया। आज मेरा कुछ भी हेवी खाने को दिल ही नहीं चाह रहा था, मतलब सोच रही थी कि कुछ कर लूँ मगर फिर भी मतलब मूड नहीं था, पेट भर गया था प्रॉपरली और मतलब उसके बाद दिल था ही नहीं कुछ भी खाने का। शाम में मैंने सूप ले लिया था जो हमने 1 दिन पहले ऑर्डर किया था, वही सूप लिया था। 19B सूप 1 बाउल मैंने ये भर के ले लिया था। चिकन कैश्यू नट हमारे पास कल का ही बचा हुआ पड़ा हुआ था और इसके साथ हमने नूडल्स ऑर्डर की थी। नूडल्स बच्चों को मैंने नाश्ते में सॉरी लंच बॉक्स में डाल के दे दी थी और चिकन कैश्यू नट बचा हुआ था, इसको मैंने गरम कर लिया था और साथ में मैंने इसके साथ एग फ्राइड राइस बना लिए थे ताकि हम लोगों का डिनर बन के तैयार हो जाए। तो ये चीज़ें मैंने की थी, मैंने इसको प्रॉपर्ली कुक कर लिया। कुक करने के बाद इसके साथ एग फ्राइड राइस बना लिए थे और अपने लिए मैंने हल्दी दूध के साथ रात को सोने से पहले मखाने और फिर से हल्दी दूध ले लिया था। मखाने मैंने लिए थे 20 ग्राम। 20 ग्राम मखानों को मैंने उसमें थोड़ी-सी हल्दी डाली थी, कुछ स्पाइसेस डाले थे, इसको हाफ़ टी स्पून देसी घी के अंदर रोस्ट किया था। जब ये अच्छे से क्रंची हो गए थे, तो इसको मैंने दूध के साथ पेयर किया था। एक तो आपका पेट भी बहुत अच्छे तरीके से फुल हो जाता है और इसके अंदर आपको इतने ज़्यादा फ़ायदे मिलते हैं, मतलब मखानों को अगर आप देखते हैं तो आपकी हेल्थ के लिए, ओवरऑल हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोगों का कुछ अच्छा स्नैक्स लेने को दिल चाहता है तो मखाने ज़रूर रोस्ट करके रखा करें। एक तो इसमें बहुत कम कैलोरीज़ होती है, मतलब 20 ग्राम के अंदर ऑलमोस्ट अगर आप घी के साथ रोस्ट करते हैं तो 200 कैलोरी